उतरे हम मैदान में फिर से होश जगाने को अब रंग जमे इस खेल में और दिल का दिल से मेल में अब दुनिया मिट जानी है अब खुशियों को बढ़ जाने दो तैयार हो तैयार हो तैयार हो तैयार हो तैयार है अच्छा बॉल शॉट फील्डिंग का मुजाहरा बहुत ही अच्छी फील्डिंग का मुजाहरा क्लीन बॉल कर दिया ओह व्हाट अ बॉल हमजा ब्यूटी बड़ा विकेट हबीब भाई बड़ा विकेट होनी चाहिए वेरी वेल प्लेड यादी वेरी वेल प्लेड जरा बल्ला लहरा दो फैसलाबाद वालों का प्यार देखो बैट लहरा दो वेरी वेल डन यार वेरी वेल प्लेड जितनी भी तारीफ करें उतनी कम है हमजा तैयार गेम करने के लिए आज भी मैच छेड़ना डॉक्टर साहब ये हमारा ये बॉलर कहता है हबीब भाई सुने हबीब भाई और एक बॉल अभी बाकी है जी फैसलाबाद वालों एक दफा हमजा के लिए तालियां बजा दें हमजा के लिए तालियां बजा दें यार बहुत ही जबरदस्त मैच चले जी लास्ट बॉल यस सर win this match SPS win this match yes many congratulations जब घर के दिन सब साथ साथ फिर जीत हो चाहे मात मात कभी दिन चले कभी रात रात ना रंग रंग ना साथ congratulations everybody और खेल आ गया दरमियान तो सब बातों की एक बात तैयार है तैयार है तैयार है तैयार हो आगे खेल दिया मिड विकेट बाउंड्री के बाद 6 रन के लिए बहुत ही जबरदस्त शॉट वेरी वेल प्लेड अच्छा बॉल वेरी वेल बोल्ड तैयार निकल कर खेले फील्डर भागते हुए जा रहे हैं बॉल के पीछे अच्छा फील्ड किया ऊर्जा शॉट खेले फील्डर कैच के नीचे आते हुए अब देखना होगा और आउट हो गए
से होश जगाने को। ये हसान आदिल आप देख रहे हैं जी, पाकिस्तानी टेस्ट क्रिकेटर हसान आदिल। अब टेस्ट क्रिकेटर मोहम्मद सलमान क्रीज पर मौजूद। घोड़ा वाली ग्राउंड में आज हाईएस्ट स्कोर हो गया जी। बड़ा इवेंट, बहुत ही बड़ा इवेंट। SPS की तमाम टीम को many congratulations। क्रिकेट टीम में कमाल का मैच हुआ, बड़ा मैच, 218 रन कर लिए मैच हुआ जी। दोनों टीमें हैंडशेक, स्पोर्ट्समैन स्पीड का मुजाहरा करते हुए। हमजा नासर ने तो कमाल कर दिया जी। हमजा नासर फॉर्मूला टॉप आज के चीफ गेस्ट की वजह से Arshad Gujar Saab, our sponsor and today's chief guest, Mr. Mia Ali Manwar Saab, the honor of Suha Textile sir, Haji Basharat Ali Dogar Saab, honor of Aisha Textile, and Chaudhry Arshad Saab, the honor of Waris Textile, Mohammad Amin Bhai, thank you very much sir, Ejaz Buk Saab, Sky Industry wale Amin Saab, Sajid Khan Saab, and other members. So, first of all, I would like to invite on stage the losing skipper, Randhawa. Please come forward. Very well done. Thank you. Randhawa, hard luck, but the way you are performed in the match, this is excellent cricket, and I think that's my personal opinion that no one wins the match. It's win cricket good. So what do you say? First of all, I would like to congratulate SPS. They played excellent cricket. It's just one team win. You never know if it's your day, if it's not your day. But I would like to congratulate Yasi on his exceptional innings. I have never seen it. Okay, so after that, you do more matches after that, so you can prove yourself in these matches for the upcoming matches of your pool. And I think we have already proved ourselves by fighting in this game. And it's just a teenage game and it's just only play. And we will try to do our best to stand qualify for qualification. Okay, thank you and best of luck for the next matches, Jandeep. Thank you very much. Please clap kar le yaar. And now I would like to invite on stage the winning skipper, Mohammad Sami. Please सभी भाई, अल्लाह पाक ने बहुत इज्जत दी है, बस यही बात करूँगा। क्या कहते हैं अपनी टीम के बारे में? सब भाई इसी तरह की परफॉर्मेंस कंटिन्यू करेंगे अपकमिंग मैचेस जो है आपके उनमें इंशाल्लाह इसी तरह की परफॉर्मेंस कंटिन्यू करेंगे तो रिलैक्स होना चाहिए। और एक दफा तो मैंने सोचा था मैच अच्छा होगा मगर इतना अच्छा होगा। बेस्ट ऑफ लक सभी भाई। द स्कीपर ऑफ SPS जी। ओके जी, तो मैन ऑफ द मैच कौन होगा, क्या लगता है जी? आज मैन ऑफ द मैच कौन होगा? बिल्कुल जी, पीला कार्ड की जानिब से रिसीव करें जी 5
नगद इनाम मियां तारिक साहब की जानिब से जो आपको रिसीव करेंगे मियां अलीम साहब। कैब स्टूडियो की जानिब से जी, अच्छा भाई कैब स्टूडियो की जानिब से आपकी कैब स्टूडियो की जानिब से जी कैब है और कैब है और शर्ट है जी आपके लिए कैब स्टूडियो 22 की जानिब से। हाजी बिशारत अली डोगर साहब की जानिब से भी 5000 कैश प्राइज कैश में कैश पकड़ने को 5000 रुपया। क्या बात है, आउटस्टैंडिंग जी आउटस्टैंडिंग। अशरफ भाई अभी और अवार्ड से कहीं ना जाइएगा प्लीज, तमाम दोस्त कहीं ना जाइएगा अभी और अवार्ड में जी। आज की शाम के जो पक्के मैन ऑफ द मैच थे, अगर वो फिनिश अच्छा कर लेते तो कंफर्म तौर पे मैन ऑफ द मैच वही थे, लेकिन एजाज फरूक साहब ने पॉकेट से अपने पर्सनल उनकी इनिंग देखते हुए उनको 5000 रुपए का ऐलान किया। लैप कर दे जी, बहुत आउटस्टैंडिंग इनिंग खेली यार। कैब स्टूडियो की जानिब से शर्ट भी है जी आपके लिए। हाँ जी, ऐसे नहीं हो सकता आपको पीछे लग रहे हम। आए हमला रिसीव करें अलीम भाई से, मियां अलीम अनवर साहब से रिसीव करें जी। कैब कर दे जी, वेल डन जी। 1000 रुपया ग्राउंड साहब के लिए भी है जी, कैब कर रहे जी। उमर भट्ट साहब बिल्कुल जी बनता है जी। आज 900 रन के करीब बने हैं जी, आज 900 रन के करीब बने आज। कैब कर दे यार, ऐसी हौसला